दोस्तों अभी यहाँ शाम के 5:30 बज रहे हैं। मैं निकल रहा था मार्केट, लेकिन देखिए यहाँ तो बारिश हो रही है। मैं भी यहीं पे बैठ गया और बारिश को एंजॉय कर रहा हूँ। ये देखिए वाइट कलर का बिल्ली कितना प्यारा लग रहा है। ये जो आप सामने खजूर की तरह 2 लंबे पेड़ देख रहे हैं, ये पेड़ है कसैली सुपारी का। मार्केट तो जा नहीं पाया, तो चलो बारिश में गर्मा गर्म पकौड़ा ही हो जाए।